हेलो मिस रजनी, प्लीज पिक अप द कॉल। रजनी जी कृपया कॉल उठाइए और बात कर लीजिए। आपके चाहने वाला का कॉल आया है रजनी जी। मिस्टर रजनी या मिस रजनी, कॉल उठाइए और बात कर लीजिए। आप किस काम में व्यस्त हैं रजनी जी? कोई आपको बहुत ही अर्जेंट कॉल किए हैं, जल्दी से फोन उठा लीजिए, नहीं तो कॉल कट जाएगी। हेलो रजनी जी, प्लीज पिक अप द कॉल।